है स्लाइम। भैया आपको स्लाइम बनानी आती है? हाँ बंकू, मुझे स्लाइम बनानी आती है, तुम्हें भी सीखनी है? हाँ भैया मुझे भी स्लाइम बनानी सीखनी है। तो चलो फ्रेंड्स, देखते हैं स्लाइम कैसे बनती है और आपको भी सिखाते हैं और बंकू को भी सिखाते हैं। तो चलो। तो फ्रेंड्स, आपको स्लाइम बनाने के लिए चाहिए होगा, सबसे पहले आपको चाहिए होगा स्लाइम एक्टिवेटर। आपने YouTube पे बहुत सारे वीडियो देखे होंगे जो कहते हैं कि शैम्पू से स्लाइम बना लो या फिर बेकिंग सोडा से स्लाइम बना लो। तो फ्रेंड्स, वो सब वीडियो वर्क नहीं करते हैं। आपको स्लाइम बनाने के लिए स्लाइम एक्टिवेटर चाहिए ही होगा। और आपको जो दूसरी चीज चाहिए वो है ग्लू। हमारे पास है क्लियर ग्लू, आप नॉर्मल ग्लू का भी यूज कर सकते हैं या फिर कलर ग्लू का भी यूज कर सकते हैं। और हमारे अब कलर करने के लिए हमारे पास है ग्लिटर कलर। आप वाटर कलर या फिर आप किसी और रंग का भी ग्लिटर कलर का यूज कर सकते हैं। और हमारे पास मिक्स करने के लिए मिक्सिंग बोल और एक स्पून जिससे हम मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, देखते हैं स्लाइम कैसे बनती है। बंकू, तुम्हें सीखना है ना स्लाइम कैसे बनती है? भैया तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स स्लाइम कैसे बनती है। तो फ्रेंड्स, आपको स्लाइम बनाने के लिए सबसे पहले जो करना है वो आपको इसमें मिक्सिंग बोल में ग्लू डालनी है। भैया मैं ग्लू डालूं? क्यों नहीं, उनको डाल लो। ना ये लो, डाल लो। अब सब इसमें डाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने इसमें ग्लू डाल ली है। अब हम इसको रख देते हैं साइड में। और फ्रेंड्स, अब हमें इसमें डालना है स्लाइम एक्टिवेटर। और फ्रेंड्स, आप ये थोड़ा थोड़ा करके डालना, बहुत सारा एक बार में मत डाल देना, फिर आपकी ग्लू खराब भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स, हम थोड़ा सा स्लाइम एक्टिवेटर डाल रहे हैं। अब इसको हमें करना है मिक्स 45 सेकेंड्स तक। फ्रेंड्स, इसमें हम थोड़ा सा स्लाइम एक्टिवेटर और डाल रहे हैं। फ्रेंड्स, में बहुत सारे बबल हैं, देखो। पता नहीं आपको दिख रहे होंगे या फिर नहीं, पर इसमें बहुत सारे बबल्स हैं, छोटे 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 छोटे। तो चलो फ्रेंड्स, मिक्स कर लेते हैं। और हमें इसमें थोड़ा थोड़ा करके स्लाइम एक्टिवेटर डालना है, एक साथ नहीं डालना है। फ्रेंड्स देखो, फ्रेंड्स बहुत अच्छी है, आप भी एक बार घर पे जरूर बनाना। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी स्लाइम बन चुकी है, मैं आपको दिखाता हूँ। फ्रेंड्स देखो, ये हमारी स्लाइम बन गई। अभी हम इसमें कलर भी डालेंगे, पर उससे पहले हम थोड़ा खेल लेते हैं। पहले मैं इसको मारता हूँ। देखो फ्रेंड्स, मैं इसको मारता हूँ, स्लाइम को मार पड़ी। ये लो बंकू, तुम भी खेलो। देखो फ्रेंड्स, ये देखो फ्रेंड्स। डाल लेते हैं इसको, हमें डालना होगा, फिर हम डालते हैं ग्लिटर। देखो फ्रेंड्स, ग्लिटर डाल रहा है। चलो फ्रेंड्स, अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं दोबारा से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने मिक्स कर लिया है और अब हम इसको देखते हैं। तो फ्रेंड्स, चलो मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ। ये देखो फ्रेंड्स देखो, मैं आपको एक चीज दिखाऊं, अभी दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ। बंकू के लिए नेकलेस। नहीं मेरे लिए नहीं है। नेकलेस। फ्रेंड्स, चलो अब बंकू को थोड़ी से खेलने के फ्रेंड्स, अब आपको अब कर्तव्य दिखाएंगे। चलो बंकू अपने अपने कर्तव्य दिखाते हैं। मैं पहला कर्तव्य। बंकू वर्सेस दक्ष, देखते हैं कौन जीतता है फ्रेंड्स। मैं क्या दिखाऊं? चलो फ्रेंड्स, मैं आपको कर्तव्य दिखाता हूँ। ये देखो, मेरे पास है 2 बॉल। अब ऐसे ऐसे होती है फ्रेंड्स, सो जैगलिंग कहते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। और बेटो बच्चों, कैसे हो? मैं हूँ तुम्हारा पर्पल कद्दू, खाता हूँ कद्दू। देखिए कौन जीतता है। ये दोबारा से आ जाते हैं। One hour later. तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये आज का वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर देना। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब का बटन क्लिक करके ग्रे कर देना। और फ्रेंड्स, आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूल जाना। आपको हमारा इंस्टाग्राम हैंडल यहाँ पे दिख रहा होगा या फिर लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से जाके हमें फॉलो कर लेना।
और हम आते हैं अभी वेडनेसडे एंड संडे। तब तक के लिए बाय बाय।